आपके फोर्थ चैप्टर में जो क्लाउड कंप्यूटिंग का कॉन्सेप्ट है उसमें मैं आपको क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में बता रही हूँ। तो हमने लास्ट टाइम में डेटा सर्वर्स के बारे में, क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर्स के बारे में बात की थी, जिसमें एक गोडैडी एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि क्लाउड कंप्यूटिंग की सर्विसेज प्रोवाइड करता है। तो उन्होंने अपना बहुत बड़ा एक सेंटर बना रखा है, डेटा सेंटर, जिसमें बहुत बहुत बड़े बड़े कंप्यूटर पड़े हैं। तो उसकी मैं वीडियो दिखा रही हूँ, तो देखो आप यहाँ पर। And 5 million websites hosted, our data centers are critical. Internationally, GoDaddy currently manages more than 35,000 high-tech servers. Today, we'll take a look at our main U.S. data center that is home to four state-of-the-art server rooms. This is a typical AKW design that we have in a lot of our environments. ये जो मेन फ्रेम कंप्यूटर्स होते हैं वो कुछ इस तरह के होते हैं जो वो दिखा रहा है, जो जिनको सर्वर बनाया जाता है। ये आपको मेन फ्रेम मींस अपना जो पर्सनल कंप्यूटर है उसकी तरह नहीं दिखाई देता, ये कंप्यूटर कुछ इस टाइप का होता है। We're at the back of the rack right now. This is very standard design for us. We have our 2-on power PDU strips, and then we have our cabling done in a fashion that's very neat and workmanlike, orderly. One of the benefits of doing this is trying to repair and service all these IT servers. We can do it in a very rapid fashion. We're not struggling with all the different cables and trying to find out what's going on. By making this neat, it really minimizes risk that we don't impact any other servers while we're working on a particular server. At this facility, we've got rooms that go from 100 watts per square foot all the way to 300 watts per square foot. High density server rooms generate heat, and the servers themselves need to be kept at a constant inlet temperature. With that in mind, GoDaddy is heavily invested in building data centers with eco-conscious central plants. We're now located in our central plant for the facility. In this plant are several 400-ton chillers. We have a large chill water loop system that sends out 55-degree water to our server rooms. अब वो बता रहे हैं कि क्योंकि देखो जो सर्वर्स हैं वो बहुत ज्यादा हीट जनरेट करते हैं, तो इन्होंने जो सर्वर्स को कूल रखने के लिए एक इन्वायरमेंटल फ्रेंडली इन्होंने चिलर लगा रखा है। तो उस चिलर के बारे में वो बता रहे हैं कि उनके सर्वर्स को चिल करने के लिए उन्होंने क्या फैसिलिटीज कर रखी हैं। Our CRAH units then gather the heat from our server rooms and returns back 75-degree water, which completes the heat exchange process. One of our large initiatives is trying to be energy efficient and as green to the environment as possible. For the last 5 इसको ग्रीन कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट भी कहते हैं। आपको ये कॉन्सेप्ट ग्रीन कंप्यूटिंग का अगर आता है तो ग्रीन कंप्यूटिंग मींस जिसमें हम एनवायरनमेंटल फ्रेंडली एनर्जी का यूज करते हैं। Years, we've been working on a lot of projects to try to reduce our energy consumption, which is measured through our PUE rating. We're currently at a 1.7, and we've got projects planned out to try to get that well below 1.6. Another example of GoDaddy's eco-friendly building design is the installation of CRAH AC units with plug fan technology. So in this CRAH hallway, we are taking all the heat coming out of the server racks, and we are removing the heat by using the 55-degree water supply from the central plant and discharging 72-degree air back to the racks. GoDaddy's main goal to our customers is 24/7, 365 of uptime. To help ensure customers' websites and data are safe and fully powered, we install external power generators at all our data centers. तो अपने कस्टमर्स क्या उनका जो वो सर्विसेज दे रहे हैं वो कांस्टेंट सर्विसेज दे, उनके लिए उन्होंने एक्सटर्नल पावर जनरेटर्स भी लगा रखे हैं। ये एक टाइप का एक और कंट्रोल है उन्होंने लगा रखा। We're now located in one of our generator switchgear rooms. This switchgear is connected to 7 generators sitting out back. Basically, its main purpose is just waiting for utility outage. Once it recognizes utility outage, calls for the generators, generators close to this bus. This system now exports the power back to the field, back to the UPS systems, and our server environment and our customers don't see anything occurring. In this facility, there are 10 large-scale dedicated battery rooms, each housing 180, 550-pound, 20-year DC voltage batteries. The main function of the battery room is just continuous power. So whatever happens on the outside world with the utility and or if we're on generator, all this power comes into the UPS system. We invert it to तो हम ये कह सकते हैं कि अगर हम अपनी सर्विसेज जो है क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विस प्रोवाइडर से लेते हैं तो हमारे सर्वर्स कभी भी डाउन ना हो, वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उन पर लाई करती है। मीन्स हमें ये बॉदर करने की ज़रूरत नहीं है कि कोई भी हमें नेटवर्क प्रॉब्लम आएगी या आपका सर्वर डाउन हो जाएगा ड्यू टू वोल्टेज फ्लक्चुएशन या लाइटिंग का कोई प्रॉब्लम, ऐसा ये सारी प्रॉब्लम जो है वो डेटा सेंटर वाले खुद हैंडल करते हैं। DC.
The batteries are in parallel with that DC power. Any voltage fluctuation, any brownout, batteries make up for time lost. Send it out to our servers so our servers don't even know anything. A high-tech facility requires high-tech security. Our server rooms have vascular or iris scanning technology to guarantee only those with high-level authorization are allowed into these sensitive areas. Each data center is constantly monitored by specially trained security personnel. अब वो सिक्योरिटी सर्वर्स की सिक्योरिटी भी बहुत ज़रूरी है, तो अब वो बता रहे हैं कि वो अपने सर्वर्स को सिक्योर कैसे करते हैं. मीन्स एक तो वो एक बायोमेट्रिक जो है आइडेंटिफिकेशन वो यूज़ करते हैं, और एक एक्सपर्ट है जो रेगुलरली मॉनिटर करता है कि सर्वर्स पे कौन सा ट्रैफिक आ रहा है, कौन सा ट्रैफिक जा रहा है. We design all our data centers with a singular focus to serve the needs of our customers. With GoDaddy, you can feel confident that your data, your websites, your domain names are all protected. So this is all about data center. क्या होते हैं कि जहाँ पर हमारे servers, बहुत सारे computers पड़े होते हैं, अलग-अलग type के computers पड़े होते हैं. That is called data center. उसको हम data centers कहते हैं. तो cloud computing वाले ultimately क्या manage करते हैं? Cloud computing सर्विस प्रोवाइडर अल्टीमेटली एक कंप्लीट डेटा सेंटर. अभी आपने देखा ना गो डैडी का डेटा सेंटर्स में 35,000 सर्वर्स हैं, और आपने देखा वो कंप्यूटर कैसे हैं. बहुत ही हाई टेक कंप्यूटर्स होते हैं, वो हमारे पर्सनल कंप्यूटर की तरह नहीं होते, वो बहुत बिग मशीन्स होती है. उनको मैनेज करने के लिए बहुत कॉम्पिटेंट टीम की रिक्वायरमेंट होती है. तो यही है हमारा आज का कॉन्सेप्ट, क्लाउड कंप्यूटिंग. तो अल्टीमेटली अगर मैं क्लाउड कंप्यूटिंग की बात करूं, तो क्लाउड कंप्यूटिंग होता क्या है? देखो, जैसे हमने फ्लिपकार्ट की बात की थी, कि फ्लिपकार्ट जब स्टार्ट हुआ था, एट दैट टाइम उसके पास जो कस्टमर्स थे, नंबर ऑफ कस्टमर्स थे, वो बहुत ही कम थे. That's why उनके पास अगर एक ही सर्वर था, तो एक ही सर्वर के साथ वो अपने क्लाइंट्स को सर्व कर पाते थे, इजी हो गया. बट जैसे जैसे उनका बिजनेस फ्लरिश होता गया, उनका सर्वर जो है, एक सर्वर से वो काम करना मुश्किल हो गया. That's why उन्होंने 3-tier जो आर्किटेक्चर है वो इम्प्लीमेंट किया. 3-tier आर्किटेक्चर में क्या होगा कि उन्होंने एप्लीकेशन सर्वर अलग से रख लिया, और उन्होंने जो अपना डेटाबेस सर्वर है वो अलग से रख लिया, और बैकएंड पे सर्वर्स की जो है नंबर ऑफ सर्वर्स, और क्योंकि वेबसाइट के थ्रू हम उसको एक्सेस करते थे, तो एक वेब सर्वर भी बैकएंड पर रखा गया. अब इन सर्वर्स पर ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए फ्रंट एंड पर लगा होता है नेटवर्क सर्वर. अब इन सर्वर को देखो, जैसे हमने गो डैडी का वीडियो देखा, इन सर्वर को जो है हीट बहुत जनरेट होती है. उसको कूल करना एवरी टाइम, उनके सर्वर जो मशीन से कूल रखना, उनमें प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी आती रहे, और उनका सिक्योरिटी एक बिग चैलेंज होता है. और अगर फ्लिपकार्ट जो है यही काम करता रहेगा, तो उसका जो मेन बिजनेस मॉडल है ई कॉमर्स का, उसमें वो फोकस नहीं कर पाता. That's why उन्होंने ये काम जो है वो खुद मैनेज ना करके, एक सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं जिनको हम क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विस प्रोवाइडर कहते हैं, उनको ये काम दे दिया. अब हमने देखा कि जैसे GoDaddy है, मान लीजिए फ्लिपकार्ट ने ये काम GoDaddy को दे दिया, तो GoDaddy के पास 35,000 सर्वर्स हैं. उन्होंने उसमें से 3 सर्वर किसको दे दिए? फ्लिपकार्ट के काम को दे दिए. अब इन सर्वर्स को कूल करना, इनको मेंटेन करना, मैनेज करना, नेटवर्क कंट्रोल करना, वोल्टेज को देखना, इनको अपग्रेड करना, सारी सरदर्दी किन्होंने ले ली? इन क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विस प्रोवाइडर वालों ने ले ली. और इसके बदले वो फ्लिपकार्ट से क्या चार्ज करेंगे? वो फ्लिपकार्ट से कुछ रेंट चार्ज करेंगे. अब क्या होता है कि जिस दिन बिग बिलियन डे होता है, फ्लिपकार्ट कहता है कि उस दिन तो मेरे सर्वर पर जो है इतना ट्रैफिक होता है कि एक सर्वर उसको एप्लीकेशन सर्वर मैनेज नहीं कर सकता. क्लाउड कंप्यूटिंग वाले कहते हैं, डोंट वरी, हमारे पास बहुत, अगर किसी दिन ट्रैफिक ज्यादा होगा, हम इसका काम अपने किसी और सर्वर के साथ शेयर कर देंगे, तो मीन स्केलेबिलिटी होगी. फिर वो कहते हैं कि कुछ डेज ऐसे होते हैं कि उनका जो काम है ना बहुत ही कम होता है, तो मीन्स हमें 2 सर्वर की जरूरत नहीं है, आप एक ही सर्वर पर ये दोनों चीजें रख दो.
ठीक है, फ्लेक्सिबिलिटी है, कभी आप बढ़ा लेते हो, कभी उसको घटा देते हो। क्लाउड कंप्यूटिंग वाले कहते हैं आप जितना हमारे सर्विसेज का यूज करोगे, जो भी हम सर्विसेज देते हैं, जितना उसका यूज करोगे, चाहे आप कम करो ज्यादा करो, हम आपसे उसके अकॉर्डिंग रेंट लेंगे। मीन्स दिस इज कॉल्ड पे पर यूज। जितना आप यूज करेंगे उतना ही पैसा आपसे चार्ज किया जाएगा। एक तरह से बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होगी, सिक्योरिटी होगी, पेवर यूज हो गया, कभी भी आप स्केलेबिलिटी, कभी भी आप उनको अपने जो आपको रैम हार्ड डिस्क प्रोसेसर ज्यादा चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप उसको इंक्रीज कर सकते हो। तो ये कुछ फायदे होते हैं जब हम क्लाउड कंप्यूटिंग से अपने सारी जो आईटी नीड्स को सेटिस्फाई करवाते हैं और उनको उस चीज के लिए रेंट पे करते हैं। तो ये होता है आपका क्लाउड कंप्यूटिंग। लेकिन एक बात तो बताइए, आपने अपना इतना सेंसिटिव डेटा, मींस अब तो सब कुछ फ्लिपकार्ट की जितनी इंफॉर्मेशन होगी वो सारी इंफॉर्मेशन जो है, ये जो सर्वर्स हैं, ये सर्वर्स किसके हैं? गोडैडी के। अब फ्लिपकार्ट की जितनी भी है, चाहे वेदर इट इज अ सेंसिटिव और नॉन सेंसिटिव इंफॉर्मेशन, सारी इंफॉर्मेशन तो इन सर्वर्स पर ही स्टोर होगी और ये सर्वर तो गो डैडी को बिलोंग करते हैं। इट मींस के आप अपना जो सेंसिटिव डेटा, जो आपके लिए इतना वैल्यूएबल एसेट है, वो किसी और की कस्टडी में दे रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपके लिए खतरा तो बना ही रहेगा। तो जब हम किसी और से अपना अपनी अमानत किसी और के घर में जाके रख देते हैं तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई खतरा जरूर बना जाता है। तो क्लाउड कंप्यूटिंग का एक ये डिसएडवांटेज तो हो ही जाता है। अब आपको पता है कि अब गोडैडी के पास तो 35,000 सर्वर है, उसपे फ्लिपकार्ट का डेटा भी होगा, उसपे अमेजोन का डेटा भी होगा, ठीक है। और मान लीजिए कि उसपे अपना स्नैपडील हो गया, बिग बाजार हो गया, रिलायंस हो गया, इन सभी के डेटा यहाँ पर होंगे। मैं एग्जांपल दे रही हूँ, ठीक है। एक्चुअली ऐसा नहीं है, रिलायंस वालों का अपना क्लाउड है, सिर्फ एग्जांपल। तो सभी का डेटा अगर यहाँ पर है तो एक ही प्लेस पर हमारे कंपिटिटर्स का भी डेटा है। गो डैडी के साथ मिलके क्या वो हमारे डेटा को चोरी नहीं कर सकते, ठीक है। मींस एक तरह से आप कह लो कोई क्लूजन हो जाए तो मैनिपुलेशन करके हमारे डेटा को जो है हैक करके उसका मिसयूज किया जा सकता है। तो एक ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज रहता है जब हम अपना डेटा किसी क्लाउड पे रखते हैं। तो इसलिए जो क्लाउड पर रखा जाता है, तो क्लाउड तीन तरह के होते हैं यहाँ पर हम अपना डेटा सेव कर सकते हैं। एक होता है पब्लिक क्लाउड। पब्लिक क्लाउड एक तरह से पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन की तरह ही होता है। उसमें क्या होता है, आपको कहीं भी जाना, जो पब्लिक बसेस होती हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, आप उसमें बैठते हो, रेंट देते हो और अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच जाते हो। ऐसे ही आपका पब्लिक क्लाउड होता है, जैसे गोडैडी का क्लाउड है, ये पब्लिक क्लाउड है। इस पे कोई भी रेंट देके कोई भी सर्वर जो है वो क्या कर सकता है, रेंट पर ले सकता है। मींस आप रेंट पे कीजिए, अपना डेटा यहाँ पर रख लीजिए, हो सकता है कि इसी सर्वर पर फ्लिपकार्ट का भी डेटा पड़ा हो। तो अल्टीमेटली पब्लिक क्लाउड क्या होता है, वो हर एक के लिए अवेलेबल होता है, क्योंकि यहाँ पर हर एक का डेटा पड़ा होता है। तो कोई भी इसको हैक करना जो है, इसमें सिक्योरिटी कम होती है, इसको हैक करना बहुत इजी होता है। पब्लिक बसेस में बॉम्ब रखना इजी होता है, आप जाओ, आप एक बैग लेके जाओ, सीट के नीचे रख दो, उतर जाओ, बहुत इजी हो गया ना पब्लिक बस में बॉम्ब प्लांट करना। तो ऐसा ही पब्लिक क्लाउड के केस में भी होता है, वहां पर भी आप सर्वर का एक्सेस लो, उसमें जो दूसरा डेटा पड़ा है आप उसको हैक कर सकते हो। तो ये एक पब्लिक क्लाउड का डिसएडवांटेज होता है। फिर होता है कि अगर ये इसका डिसएडवांटेज है तो प्राइवेट क्लाउड बनाना, पर प्राइवेट क्लाउड बनाना, उसको मैनेज करना, मिलियन बिलियंस खर्च होते हैं इस पर। एक क्लाउड को एस्टेब्लिश करने में बहुत ज्यादा पैसा खर्च होता है, जैसे रिलायंस का अपना क्लाउड है, अमेज़न का अपना क्लाउड है, इन्होंने अपने अपने क्लाउड बना रखे हैं। तो प्राइवेट क्लाउड क्या होता है, जो सबके लिए नहीं अवेलेबल होता, वो ये क्लाउड जो है एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन के लिए अवेलेबल होता है। तो रिलायंस ने जो क्लाउड बनाया, ठीक है, या तो वो अपनी एक टेक्निकल टीम को हायर करेगी कि आप एक क्लाउड बनाओ, इस पर जो डेटा, इस क्लाउड पर जो डेटा होगा सिर्फ मेरी ऑर्गेनाइजेशन का होगा,
और कोई भी मींस प्राइवेटली मुझे ही इसका एक्सेस होगा और किसी को एक्सेस नहीं होगा। तो ये ऑर्गेनाइजेशन जो है जो प्राइवेट क्लाउड बनाती है या तो अपनी एक टेक्निकल टीम को हायर कर सकती है या ये क्या कर सकते हैं, ये किसी को कॉन्ट्रैक्ट जैसे गोडैडी को कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं कि आप आओ यहाँ पर हमारा एक क्लाउड एस्टेब्लिश करके दो। तो ये थर्ड पार्टी क्लाउड तो बनाएगी लेकिन किसके लिए बनाएगी, उस एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के डेटा के लिए बनाएगी। तो प्राइवेट क्लाउड आप ये कह सकते हो ना बहुत ज्यादा सिक्योर होता है। जैसे प्राइवेट क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है उसने अपनी बसेस ले रखी है, जैसे स्कूल की बसेस होती है। अब स्कूल की बस में सिर्फ उसी स्कूल के बच्चे ही चढ़ सकते हैं, कोई और नहीं चढ़ सकता। तो वहां पर बॉम्ब प्लांट करना इज टू डिफिकल्ट क्योंकि और कोई चढ़ ही नहीं सकता, बच्चे ही तो चढ़ेंगे। स्कूल से निकलती है, बच्चों को छोड़ती है, फिर स्कूल में खड़ी हो जाती है। तो एक तरह से अगर आप प्राइवेट बस की बात करते हो तो वो बहुत सिक्योर होती है एज कम्पेयर टू पब्लिक। तो ऐसे ही प्राइवेट क्लाउड बहुत ज्यादा सिक्योर होता है क्योंकि इस पर एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन का डेटा होता है। इसको या तो उनकी अपनी आईटी टीम जो है मैनेज करती है या कोई थर्ड पार्टी मैनेज करके चलती है। इसमें डेटा हाईली सिक्योर होता है। बट मेरी बात सुनो, हर किसी के कैपेबल तो नहीं होता कि वो एक प्राइवेट क्लाउड बना सके। जैसे बैंक्स की बात करूं ना, तो अगर एक्सिस या ICICI ये सोचे कि हम एक प्राइवेट क्लाउड बना सकते हैं तो इतनी उनमें कैपेबिलिटी नहीं है। प्राइवेट वो बना नहीं सकते, पब्लिक पे वो डाटा रख नहीं सकते। अब क्या करें, उसके लिए क्या होता है, एक और क्लाउड होता है जिसको हम बोलते हैं कम्युनिटी क्लाउड। कम्युनिटी क्लाउड क्या होता है कि बैंक्स जो है ना आपस में मिलकर, जैसे ICICI, एक्सिस और HDFC, ये तीनों की परेशानी क्या है कि हम अपना डेटा पब्लिक पे रख नहीं सकते, अकेले प्राइवेट बना नहीं सकते। तो इसके लिए वो लोग क्या करते हैं, ये तीनों हैंड ज्वाइन करते हैं। सेम बिजनेस लाइन के जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, हैंड ज्वाइन करते हैं, अपना एक क्लाउड बनाते हैं। मीन्स कुछ फंड ये देता है, कुछ ये, कुछ ये, और उससे क्या वो करते हैं, ये क्लाउड बनाते हैं। अब ये क्लाउड जो बनेगा इसमें जो डेटा होगा इन तीन ऑर्गेनाइजेशंस का ही होगा और किसी का नहीं होगा। तो मींस एक सेम लाइन बिजनेस लाइन के लोग आपस में हैंड ज्वाइन करके जो क्लाउड एस्टैब्लिश करते हैं उसको क्या बोलते हैं, कम्युनिटी क्लाउड। तो ऐसे ही गवर्नमेंट जो है, हमारी गवर्नमेंट ने भी एक क्लाउड बना रखा है जिसपे जितने भी गवर्नमेंट की साइट हैं, जैसे GST का सर्वर हो गया, इनकम टैक्स का सर्वर हो गया, ये सारा कुछ इस क्लाउड पे है। ये गवर्नमेंट का क्लाउड है, इसमें गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन जितनी है उनका डेटा जो है वो इसी पर सेव होता है। तो ऐसे बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन मिलके एक क्लाउड जो है वो एस्टैब्लिश करते हैं। अब देखो पब्लिक तो है नहीं, ये पब्लिक हर एक को अवेलेबल नहीं है, बट ये क्लाउड किसी एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन को भी बिलोंग नहीं करता, दैट्स व्हाई इसको हम कम्युनिटी क्लाउड कहते हैं। तो देखो इसमें सिक्योरिटी जो है मीडियोकर होती है। क्यों? क्योंकि देखो जहां पर आपके कंपटीटर का डेटा भी आपके साथ में पड़ा हुआ है, अगर कभी भी किसी का भी दिमाग खराब हो गया तो आपके डेटा को हैक करके वो देख सकता है। तो ये एक तरह से रिस्क बना रहता है कम्युनिटी क्लाउड में। ओके, एक क्लाउड होता है हाइब्रिड क्लाउड। इसको बहुत ही ध्यान से समझना है कि व्हाट इज हाइब्रिड क्लाउड। अब मेरी बात सुनो, मान लो कि एक्सिस बैंक है, ठीक है, एक्सिस बैंक ने सपोज करो अपना एक प्राइवेट क्लाउड बनाया। प्राइवेट क्लाउड मींस उस क्लाउड पर जो भी सर्वर होंगे उनका जो डेटा होगा वो कौन, एक्सिस के एम्प्लॉइज ही एक्सेस कर सकते हैं। मींस एक्सिस के जो इंटरनल एम्प्लॉइज हैं, मैनेजमेंट हैं, जब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, वो ही इसको एक्सेस कर सकते हैं, कोई एक्सटर्नल पर्सन नहीं एक्सेस कर सकता। अगर एक्सटर्नली यहाँ पर कनेक्शन ही नहीं आएगा, कोई एक्सटर्नल पर्सन इसको एक्सेस नहीं कर पाएगा, तो बताइए हम एज अ कस्टमर अपने अकाउंट को कैसे ऑपरेट करेंगे अपने घर से बैठे बैठे। क्या होता है, जैसे ये क्लाउड बना, ये बिल्डिंग है जो मैं बना रही हूँ, बिल्डिंग है, इसमें सर्वर पड़े हैं, इससे जो है एक्सेस इम्प्लॉइज को, इम्प्लॉइज के टर्मिनल्स पर इस पर एक्सेस दिया जाता है।
अब इस बिल्डिंग के अंदर जो नेटवर्क एस्टैब्लिश है ना, इसको बोलेंगे इंट्रानेट। क्या बोलेंगे इसको? इंट्रानेट। तो मैं आपको लिख देती हूँ क्या होता है इंट्रानेट। इंट्रानेट इज अ नेटवर्क। इंटरनेट क्या होता है? इज ए नेटवर्क विद इन ए ऑर्गेनाइजेशन, जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर होता है। एक होता है इंटरनेट। इंटरनेट क्या होता है? इंटरनेट इज अ नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स विच वी कैन एक्सेस, विच वी कैन एक्सेस एनीवेयर इन द वर्ल्ड, यानी विद इन ऑर्गेनाइजेशन, कहीं भी जिसको एक्सेस किया जा सकता है। तो एक टर्म है मेरे पास इंटरनेट, एक टर्म है इंटरनेट। अब हाँ जी बोलो। मैम इंट्रानेट जो होता है वो विद इन द सर्वर्स जो होते हैं वो कनेक्ट करता है ऑर्गेनाइजेशन। विद इन ऑर्गेनाइजेशन, अगर रिलायंस इंडस्ट्री में जाओ तो वो बहुत बड़ी फैली हुई है ना, इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, कितने एकड़ में बनी हुई है, राइट? तो उन्होंने क्या किया हुआ है, जैसे मैं आपको बताती हूँ कि जैसे रिलायंस अगर इंडस्ट्री है, बहुत एकड़ में बनी हुई है, यहाँ पर उन्होंने सर्वर रख रखे हैं, ठीक है? यहाँ पर उनके ऑफिसेस बन रखे हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बन रखी हैं ऐसे। तो ये पूरा यहाँ पर एक नेटवर्क अंदर बना रखा है, ठीक है? इसकी एक फेंसिंग होगी, ये उनका नेटवर्क है, कोई और नहीं आ सकता। अब इस बिल्डिंग पे नेटवर्क देते हैं, इस बिल्डिंग ये नेटवर्क अटैच है, ये विद इन ऑर्गेनाइजेशन, ये पूरी ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें बहुत सारी बिल्डिंग है, इसको इंट्रानेट बोलूंगी, ठीक है? पूरी बिल्डिंग है, उसमें एक बिल्डिंग, ऐसा नहीं है कि एक बिल्डिंग में ही होगा, मीन्स एक एरिया है, एक एरिया में बहुत सारी बिल्डिंग्स बनी होती है ना, उन बिल्डिंग्स में जो इंटरनेट है, मीन्स इस एरिया में ही इसको एक्सेस किया जा सकता है, और इस एरिया में कोई और आ भी नहीं सकता है। ये पूरा एरिया रिलायंस इंडस्ट्री को बिलोंग करता है। अब इन बिल्डिंग्स के बीच में जो नेटवर्क है ना बेटा, वो इंट्रानेट है, वो इंट्रानेट है। तो सर्वर के साथ जो है वो यहाँ पर क्लाइंट्स के अपने जो है सिस्टम अटैच है इन सर्वर्स के साथ, सर्वर में आपस में नेटवर्किंग, और बाकी जो इम्प्लॉयज उनको एक्सेस कर रहे हैं उसी बिल्डिंग के अंदर बैठ के, बिल्डिंग या उस एरिया के अंदर बैठ के, उसको इंटरनेट बोलूंगी। ये फेंसिंग होगी एक तरह से, कि इसके अंदर किसी और का सिस्टम नहीं आएगा, इसमें जो है उनके इम्प्लॉयज, उनकी मैनेजमेंट या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की सिस्टम चलेंगे, और कोई इनका नेटवर्क यूज नहीं कर सकता। दिस इज कॉल्ड इंटरनेट, इसको बोलते हैं इंटरनेट, ठीक है आकाश? ठीक यस है, मैम। ये होगी बिल्डिंग। ऑब्वियसली इसके सामने एक बहुत बड़ा गेट बना हुआ है, ठीक है? अब इसके अंदर आप गेट के अंदर जाते हो ना, आपको बहुत सारी बिल्डिंग्स दिखाई देंगी, उनके अंदर जो नेटवर्क बना हुआ है वो इंटरनेट कहलाता है। तो मैं आपको बता रही थी, मान लीजिए ये नेटवर्क जो है वो एक्सिस बैंक का है, राइट? अब जो है इसमें तो एक्सिस बैंक के इम्प्लॉयज बैठ के ही एक्सेस कर सकते हैं, और कोई तो एक्सेस कर नहीं सकता, मैनेजमेंट कर लेगी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कर लेंगे। अब क्योंकि हम भी तो एटीएम के थ्रू एक्सेस करते हैं ना, एटीएम तो बाहर लगा हुआ है, उसी बिल्डिंग में थोड़ी है एटीएम। एटीएम तो कहीं भी गली में लगा होता है, स्ट्रीट में, रोड पे, कहीं भी लगा होता है। अब इस एटीएम का कनेक्शन तो इसके साथ होना चाहिए, जो ये सर्वर पड़े हैं बैक एंड पे। अब इस एटीएम का कनेक्शन तो ऑब्वियसली इसके सर्वर के साथ होना चाहिए। मेरी बात सुनो, अगर एटीएम का कनेक्शन मैंने यहां पर दे दिया, तो ये कनेक्शन जो बनेगा, बनेगा तो इंटरनेट के थ्रू, ये तो मानते हो ना? बाहर से तो अंदर बिल्डिंग में नेटवर्क जाएगा, तो होगा तो इंटरनेट के थ्रू। अगर मैंने इंटरनेट के थ्रू इसको यहां पर कनेक्शन दे दिया, तो कोई भी हैकर एटीएम के थ्रू इनके प्राइवेट नेटवर्क में एंटर कर सकता है, फिर तो कोई फायदा ही नहीं हुआ। देखो प्राइवेट पर तो इसलिए रखते हैं कि कोई भी एक्सटर्नल पर्सन इस नेटवर्क को एक्सेस ना कर सके। अगर आपने एटीएम का डायरेक्टली कनेक्शन, सॉरी, अगर आपने एटीएम का डायरेक्टली कनेक्शन अपने प्राइवेट क्लाउड के दे दिया, तो यहाँ से वो कनेक्शन ये ब्रेक करेगा, यहाँ अपना सिस्टम लगाएगा और आपके नेटवर्क को हैक कर लेगा, तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो आप वो कहते हैं कि कस्टमर को तो देना ही है ना डेटा, अगर हम डायरेक्टली नहीं दे सकते तो ऐसा करते हैं, जो भी एटीएम के थ्रू जितना कस्टमर अपने डेटा को
एक्सेस करता है उसको हम कहीं और रख देते हैं, अब बिल्डिंग के बाहर आ गए। अब बिल्डिंग के बाहर कौन सा क्लाउड होता है? पब्लिक क्लाउड, जो हर एक के लिए अवेलेबल होता है। तो यहाँ से नेटवर्क यहाँ तक बनाते हैं। यहाँ जो पब्लिक पर सर्वर है ना, तो आपके कुछ डेटा जो है ना, ये इस सर्वर पर क्या कर देते हैं, शिफ्ट कर देते हैं, और इस सर्वर से कनेक्ट करते हैं वो एटीएम्स को। ऐसे ये इस सर्वर से कनेक्ट होता है और इन पब्लिक क्लाउड पर हर एक बैंक का सर्वर पड़ा होता है। एक्सिस का भी पड़ा होगा, एचडीएफसी का भी पड़ा होगा, आईसीआईसी का भी पड़ा होगा, और ये सर्वर्स भी आपस में कनेक्ट है। तभी तो आप किसी भी एटीएम पर किसी भी बैंक का कार्ड डालते हो तो आपको क्या कर देता है, वो आपके पैसे विड्रॉ कर देता है। क्यों? जैसे एक्सिस ने इस सर्वर पर अपना क्या रखा हुआ है, कस्टमर का डेटा रखा हुआ है, एचडीएफसी ने इस सर्वर पर रखा हुआ है, ये एक्सिस का एटीएम है। अब आप क्या करते हो, यहाँ एचडीएफसी का कार्ड डालते हो, एचडीएफसी का कार्ड जैसे ही डलेगा तो कनेक्शन जहां पर कहां जाएगा, यहाँ पर वो देखेगा कि कार्ड कौन सा है, एचडीएफसी, फिर वो अपने यहाँ पर डेटा में सर्च करेगा क्या एचडीएफसी का सर्वर मेरे साथ कनेक्ट है, कनेक्ट है, तो यहाँ से वो इसको रिक्वेस्ट भेजेगा, वो आपके कार्ड को जो है प्रोसेस करेगा, प्रोसेस करके फिर रिक्वेस्ट यहाँ पर आएगी, फिर यहाँ पर आएगी, फिर आपके पैसे विड्रॉ हो जाएंगे। तो जैसे ही आप एटीएम, जैसे एक्सिस का आपने एटीएम लगाया, एक्सिस का लगाया, तो रिक्वेस्ट पहले यहाँ आई, यहाँ से यहाँ गई, ठीक है। अब ये वाला सर्वर ना इसके साथ कनेक्ट होता है, वो देखता है कि जो मेरे पर डाटा पड़ा है या जो पीछे प्राइवेट पर, प्राइवेट सर्वर पर पड़ा है, क्या वो डेटा सेम है, पहले चेकिंग होती है, फिर यहाँ से यहाँ पर आपके पास डेटा आता है। तो ऐसे ऐसे कनेक्शन बनता है। कैसे कनेक्शन बनता है, ध्यान से देखो, पहले आपका यहाँ क्लाइंट है, क्लाइंट से कनेक्शन जाता है आपके पब्लिक क्लाउड पर, पब्लिक से जाता है प्राइवेट पर, प्राइवेट से डेटा आता है पब्लिक पर, और पब्लिक से क्लाइंट। अब ऐसे आ रहा है तो यहाँ पर हैक करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि डायरेक्टली आपको एक्सेस नहीं है प्राइवेट क्लाउड का, आपको एक्सेस कैसे है, पब्लिक के थ्रू, पब्लिक क्लाउड के थ्रू एक्सेस है, तो वहां पर डेटा को हैक करना बहुत मुश्किल है। अब मुझे बताओ, ये कुछ ऐसा नहीं बन गया, ये मेरा प्राइवेट बताना है, ये पब्लिक क्लाउड क्या मतलब? मैं बताती हूँ, ये प्राइवेट क्लाउड है, ये ऑर्गेनाइजेशन का अपना क्लाउड है, ये है पब्लिक क्लाउड, ठीक है। यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन के सर्वर पड़े हैं, बट ऑर्गेनाइजेशन चाहती है कि मेरे जो एक्सटर्नल स्टेक होल्डर हैं, एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स मतलब जो उसके कस्टमर्स हैं, जो उसके सप्लायर्स हैं, वो भी मेरे कुछ डेटा को क्या कर सके, एक्सेस कर सके। तो वो क्या करते हैं कि इनको जितना डेटा चाहिए वो अपने प्राइवेट क्लाउड के सर्वर से उतना डेटा शिफ्ट कर देते हैं यहाँ पर, किस पर, पब्लिक क्लाउड के सर्वर पर, यहाँ शिफ्ट करते हैं, और यहाँ से आप अपने सिस्टम पर या तो इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू अपने सिस्टम पर बैंक को एक्सेस करते हो या एटीएम्स के थ्रू एक्सेस करते हो। तो एटीएम का कनेक्शन भी यहाँ बना होता है, आपके इंटरनेट बैंकिंग का कनेक्शन भी यहाँ बना होता है। ये वाला सर्वर जो है, ये सर्वर जो है, इस सर्वर के साथ ये सर्वर दोनों बात करते हैं आपस में। आप डायरेक्टली इस सर्वर के साथ बात नहीं कर सकते, ऐसे कनेक्शन नहीं बनेगा, कनेक्शन ऐसे बनेगा, ठीक है। इनडायरेक्टली यहाँ पर कनेक्शन क्या कैसे बनता है, इनडायरेक्टली, जिससे आपका डेटा हैक होने का चांसेस बहुत कम है। और दूसरी बात, पब्लिक हैक क्यों नहीं हो सकता? अरे सुनो तो सही, सुनो, इसमें पता क्या होता है, इसमें जब डेटा प्राइवेट से पब्लिक में आता है और यहाँ पर जाता है, यहाँ पहले आपका पूरा चेकिंग की जाती है कि आप एक ऑथेंटिकेटेड यूजर हो कि नहीं। ऑथेंटिकेटेड यूजर हो तो आपको यहीं पर स्टॉप कर दिया, आपने नहीं इसको एक्सेस किया, ये सर्वर यहाँ पर एक्सेस कर रहा है, आपका एक्सेस थोड़ी है, आपने तो जो मांगा वो रिक्वेस्ट यहाँ पर जाएगी, ये सर्वर एक्सेस करेगा। अरे मेरी बात सुनो, मान लीजिए कि आपके घर में बहुत वैल्यूएबल गुड्स पड़ी हुई है, अगर आप किसी थर्ड पर्सन को बोलोगे जाओ अलमारी से वो वैल्यूएबल गुड्स ले आओ और आप यही लेके आना, यही मतलब कुछ इतने ही पैसे उठाना, अब वो बंदा जब जाएगा इतने सारे पैसे देखेगा तो हो सकता है वो कुछ और भी उठा ले, क्योंकि उसको डायरेक्टली एक्सेस है ना उस अलमारी का। लेकिन आप कहते हो कि भाई
तुझे जितने पैसे चाहिए, तो आपका घर का कोई पर्सन है, आपका रिलेटिव है, और आप बोलते हो कि मेरी बुआ को बोलना, बुआ को बोलते हो, बुआ लेके आती है, तो बताओ वहां पर बुआ का और अलमारी का रिलेशन तो अपना क्लोज रिलेशन हो गया ना। अब ये जो पब्लिक सर्विस प्रोवाइडर, क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर वाले होते हैं, जो ये सर्वर होगा, ये सर्वर होगा, तो ये इनका तो अपना एक रिश्ता है ना। अगर इस सर्वर ने यहाँ से कुछ हैक किया तो सारी बात तो इस तक आ जाएगी। तो इट मीन्स कि जैसे ही यहाँ से कोई रिक्वेस्ट आएगी तो वो तो पहले पूरी चेकिंग करेगा ना, भाई जो डेटा मांग रहा है उसके लिए ऑथेंटिकेटेड भी है यूजर वो डेटा लेने के लिए, समझे? क्योंकि इसको डायरेक्टली एक्सेस नहीं है। जिस सर्वर चूज करेगा कि यहाँ से कौन सा डेटा इसको देना है, तो वहां हैक होने के चांसेस क्या हो जाएंगे आकाश? कम हो जाएंगे। मैम, पब्लिक क्लाउड और कम्युनिटी क्लाउड में डिफरेंस बताना। बताती हूँ, वहां पर भी आ रही हूँ, पहले मैं ये बताऊँ। रास्ते में डिस्टर्ब कर दे, मतलब जब वो प्राइवेट से पब्लिक पे जा रहा हो तभी उसको डिस्टर्ब कर दिया जाए तो भी तो हो सकता है। हाँ तो होता ही है, मैंने कब कहा हैक नहीं होता। हैक होने के चांसेस कम होते हैं। अरे आप अपने घर में गोदरेज का लॉकर लगा लेते हो, इट डजंट मीन कि चोर है, चोर उसको चोरी नहीं कर सकता, कर तो सकता है लेकिन डिफिकल्ट होगा ना बेटा, कोई एक्सपर्ट ही कर पाएगा। मैं ऐसा नहीं बोलती हैक ही नहीं होता, हैक हो जाते हैं लेकिन उसके लिए बहुत एक्सपर्टीज लेवल का रिक्वायरमेंट है। हर चीज जो बनती है उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी तो रही जाती है। डेटॉल भी है, वो भी 99.99% ही जर्म्स को किल करता है, 100% तो वो भी नहीं किल करता। तो यहाँ पर भी सिक्योरिटी होती है बट 99.9% होती है, हैक तो यहाँ भी हो जाएगा। अंडरस्टैंड? ठीक है, तो हैक मतलब प्राइवेट सर्वर्स जो होते होंगे वो सिक्योर्ड होते होंगे, वो सिक्योर्ड होते हैं, काफी सिक्योर्ड होते हैं। यहाँ पर कोई ना कोई कमी रह जाए तो डेटा हैक हो जाता है, लेकिन हैक वैसे करना बहुत डिफिकल्ट है, बहुत एक्सपर्टीज लेवल का नॉलेज चाहिए होता है। ठीक है, तो वो होते नहीं है वैसे बैंक के, मतलब जो प्राइवेट बेटा बैंक के कितने सर्वर हैक हुए, कितने आपके एटीएम क्लोज, अभी रिसेंटली आई थिंक 3-4 years बैक आपके एक्सिस का हो गया, आईसीआईसी की कई बैंक्स के एटीएम हैक हो गए थे, कितने लोगों को नुकसान हुआ था। हो जाता है बेटा, होता है, ऐसी बात नहीं है, पर चांसेस जो है 100% में 1% चांस होता है हैक होने का, कहीं ना कहीं कोई कमी रह जाए तो हैक हो जाता है। बट अगर वो पब्लिक पे रख लेंगे तो हर कोई हैक कर सकता है, उसको भी कोई इतना एक्सपर्ट लेवल का नॉलेज नहीं चाहिए होता। आप अपने घर को खुला छोड़ जाओ तो चोरी जल्दी हो जाएगी, आप अपने घर में बिल्कुल ताले वाले लगा के सिक्योरिटी गार्ड बिठा के जाओ, चोरी तब भी होने के चांसेस होते हैं बट कम होते हैं। यही वो, यही है वो सब कुछ। अंडरस्टैंड? पब्लिक हैक करना आसान है, पब्लिक हैक करना बहुत इजी होता है। ठीक है मैम, तो हाइब्रिड इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ प्राइवेट एंड पब्लिक। यस यस, हाइब्रिड पे आऊंगी, अभी मैं सिर्फ प्राइवेट और पब्लिक बता रही हूँ, उसे हाइब्रिड का ही बताने लगी हूँ, वही बताने जा रही हूँ मैं। अब वही अनमोल आप ठीक बताया कि अब मैंने क्या कॉम्बिनेशन बताया, ये मेरा प्राइवेट क्लाउड था, ठीक है, ये प्राइवेट क्लाउड था, ये था पब्लिक क्लाउड, ठीक है। यहां से मैंने एक्सेस किया एटीएम, अब ध्यान से सुनो, डेटा यहां से यहां आया और यहां से यहां आया, लेकिन जो डेटा मैंने रिसीव किया है वो पब्लिक से भी आ रहा है, वो प्राइवेट से भी आ रहा है, दोनों के कॉम्बिनेशन से आ रहा है ना। तो ये जो क्लाउड, ये वाली चीज फॉर्म होती है, इसको कहते हैं क्या? हाइब्रिड क्लाउड। मींस जब हम अपने प्राइवेट क्लाउड से कुछ डेटा कहां ट्रांसफर कर देते हैं, पब्लिक क्लाउड पर, और पब्लिक क्लाउड से एक्सेस करते हैं, तो बैकएंड पे जो क्लाउड एस्टेब्लिश हुआ वो कौन सा क्लाउड हुआ? हाइब्रिड क्लाउड। और यही चीज पब्लिक क्लाउड है ना, पब्लिक क्लाउड कहता है कि भाई मेरे पास जो इंफॉर्मेशन आ रही है ना वो हाईली सेंसिटिव है, अगर ये कहीं इंफॉर्मेशन लीक हो जाए तो किसी की रिलीजियस सेंटिमेंट या कोई भी कंट्री में डिस्टरबेंस क्रिएट हो सकती है, ये बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंशियल है। तो पब्लिक क्लाउड वाले प्राइवेट क्लाउड से कहते हैं प्लीज ये वाली इंफॉर्मेशन आप अपने क्लाउड पर ट्रांसफर करो, जब रिक्वायर्ड होगी मैं आपसे वापस ले लूंगा। मींस पब्लिक से प्राइवेट पर डेटा ट्रांसफर करना या प्राइवेट से पब्लिक पर ट्रांसफर करना, करने पर जो क्लाउड एग्जिस्टेंस में आता है उसको क्या बोलते हैं? हाइब्रिड क्लाउड।
अब आप कैसे याद रखोगे कि प्राइवेट क्लाउड वाले अपना नॉन सेंसिटिव डेटा कहां पर शिफ्ट कर देते हैं, शिफ्ट करते हैं किस पर, पब्लिक पर। ऐसे ही पब्लिक क्लाउड वाले अपना सेंसिटिव डेटा कहां पर शिफ्ट कर देते हैं, प्राइवेट पर। तो ये प्राइवेट क्लाउड है, ये पब्लिक क्लाउड है, इसके बीच में जो ये क्लाउड बनता है, ये दोनों के कॉम्बिनेशन से जो क्लाउड बनता है, इसको मैं क्या बोलती हूँ, हाइब्रिड क्लाउड। इज इट क्लियर फॉर यू? ठीक है, तो ये क्लाउड आपका हाइब्रिड क्लाउड बनता है। अब एक बात और समझनी है इसमें, आपने ध्यान से समझनी है, मैंने आपको क्या बोला, ध्यान से समझो, ध्यान से। ये जो प्राइवेट क्लाउड है ना, ये एक बिल्डिंग में होगा, कोई एरिया होगा उसमें होगा, इनमें जो आपस में नेटवर्क होगा, इनमें जो आपस में नेटवर्क होगा वो क्या होगा, इंट्रानेट। तो प्राइवेट क्लाउड में जो नेटवर्क होता है कौन सा होता है, इंट्रानेट। ध्यान देना, एमसीक्यू बन सकता है। नेक्स्ट, मैंने कहा ये पब्लिक क्लाउड है, राइट। अब पब्लिक क्लाउड को तो कोई भी एक्सेस कर सकता है, इसमें जो एक्सेस किया जाएगा, क्योंकि बाहर एक्सेस होगा, जो भी इसको एक्सेस करेगा कैसे करेगा, इंटरनेट के थ्रू। ठीक है, इसको कोई भी एक्सेस, ये तो अंदर जो भी एक्सेस कर रहे हैं, एक बिल्डिंग में कर रहे हैं, तो कौन सा कनेक्शन यूज करेंगे, इंटरनेट। जो पब्लिक क्लाउड को एक्सेस किया जाता है किसके थ्रू, इंटरनेट। अब बात आती है जब मैं प्राइवेट से पब्लिक में डेटा ट्रांसफर करती हूँ, तो यहाँ पर एक कनेक्शन बनता है VPN, जिसको बोलते हैं वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। बहुत ही सिक्योर कनेक्शन होता है ये वाला कनेक्शन, जो है काफी सिक्योर्ड होता है। इसमें जो डेटा, यहां से डेटा यहां पर आएगा, और यहां से जो आपको ATM पर डेटा आता है, यहां एक कनेक्शन फॉर्म होता है VPN, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। मींस आपको ऐसा लगता है, इसको वर्चुअल क्यों कहते हैं, आपको यहाँ बैठे ऐसा लगता है कि आपने ऑर्गेनाइजेशन के प्राइवेट क्लाउड को एक्सेस किया, पर आप डायरेक्टली नहीं करते, कैसे करते हो, पब्लिक के थ्रू एक्सेस करते हो। बट अगर पब्लिक के थ्रू किया या डायरेक्टली यहाँ पर एक्सेस करते, तब भी डेटा तो वो ही आता, तो कौन सा कनेक्शन बना, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क पर जब डेटा एक्सेस होता है, वो ऑलवेज ऑलवेज इंक्रिप्टेड फॉर्म में होता है, ये याद रखना, इनक्रिप्टेड। आपने देखा होगा अगर आप साइट्स के थ्रू डेटा एक्सेस करते हो, तो वहां पर HTTPS लिखा होता है, इट इज कॉल्ड हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल सिक्योर्ड। इट मींस यू, ये साइट डेटा आपको देगी, वो डेटा बिल्कुल इनक्रिप्टेड फॉर्म में होगा। इनक्रिप्टेड का मतलब मैं आपको समझाती हूँ, अभी आप व्हाट्सएप भी करते हो ना, वो आपको लिख के देता है कि आपका डेटा जो है वो कैसे है, वो इनक्रिप्टेड है। क्या लिखता है, कभी नोटिस किया है? अब मैं आपको समझाती हूँ इनक्रिप्टेड होता क्या है। इनक्रिप्टेड का मतलब मीन्स यहाँ पर एक पर्सन बैठा है, यहाँ पर एक पर्सन बैठा है, ये इसको कोई मैसेज कर रहा है, इसने इसको मैसेज किया, हाय हाउ आर यू। यहां पर बीच में एक हैकर बैठा है, वो इन दोनों की जो है वो क्या करवाना चाहता है, लड़ाई करवाना चाहता है। वो देखता है ऐसे मैसेज आ रहा है, ऐसे इनक्रिप्ट होके नहीं, ये मैसेज को प्लेन टेक्स्ट बोलते हैं इसको। तो जैसे ये नेटवर्क के थ्रू जा रहा होता है, यहाँ पर इसने अपना सिस्टम लगाया हुआ है, वो इसका मैसेज बीच में रिसीव कर लेता है, उसका मैसेज रिसीव करके यहाँ पर उस मैसेज को चेंज कर देता है, गेट लॉस्ट, इसको भेज देता है, इसको ये मैसेज मिलता है, उसने भेजा कुछ, इसको मिला कुछ। ठीक है, तो ये होता है कि बहुत इजी होता है इस डेटा को हैक करना। अब क्या होता है, ये प्लेन टेक्स्ट है। अब कहते हैं कि हमारी कम्युनिकेशन सिक्योर होनी चाहिए, इस मैसेज को ऐसे कन्वर्ट कर दिया जाता है, ऐसे कुछ ना कोडिंग कर दी जाती है इस मैसेज की, इसको बोलते हैं प्लेन टेक्स्ट नहीं होता, इनक्रिप्टेड टेक्स्ट होता है। बोलो मैम, जैसे वो व्हाट्सएप पे भी आता है वो, योर मैसेजेस आर इनक्रिप्टेड, तो मतलब हाँ, वो भी हमारे मैसेजेस इस फॉर्म में जाते हैं, इस फॉर्म में जाते हैं, इस फॉर्म में जाते हैं। अगर बीच में हैकर बैठा होगा ना, वो आपका मैसेज देखेगा, पता ही नहीं चलेगा मैसेज लिखा क्या है, इनक्रिप्टेड इनक्रिप्टेड फॉर्म में जाएगा।
ठीक है, तो इसको चेंज करने के लिए इसको एक्सपर्ट होना जरूरी है, हाईली एक्सपर्ट होना जरूरी है इसको डीकोड करने के लिए, जो कोडिंग फॉर्म में जाता है। अब ये क्योंकि ये इसको चेंज नहीं कर पाता, और अगर ये डिक्रिप्ट बीच में होता है, ये मैसेज जो है करप्ट हो जाता है, मैसेज आगे फॉरवर्ड ही नहीं होता, करप्ट हो जाता है, दूसरे को जाएगा ही नहीं अगर वो कोशिश भी करेगा। तो इट मींस जब हम इनक्रिप्टेड, आपका जब आप पेमेंट करते हो ना ऑनलाइन, तो वो पूरी जो पेमेंट होती है वो इनक्रिप्टेड फॉर्म में होती है। आप जो वो अपना सीवीवी नंबर डालते हो वो इनक्रिप्ट होके जाता है, ताकि कोई भी आपका सीवीवी नंबर जो है वो हैक ना कर पाए, तो इसको बोलते हैं इनक्रिप्शन। तो इनक्रिप्शन में जब कम्युनिकेशन होती है तो उस क्या होता है, उसमें प्लेन टेक्स्ट को कन्वर्ट कर दिया जाता है। हाँ बोलो। तो बैंकिंग में भी फ्रॉड हो जाए, मतलब मान लो अगर सर्वर हैक हो जाए उनका, तो वो रिवर्स नहीं हो सकता? देखो रिवर्स, अगर रिवर्स करना हो तब तक तो जितना पैसा निकल गया है वो तो निकल ही जाता है ना, वो तो चला गया, फिर तो वो उनके आईपी एड्रेस फाइंड आउट करके कि कहाँ से हुआ था, फिर उनको पकड़ते हैं, फिर उनसे जो भी है रिकवरी करते हैं। बट जितना पैसा ट्रांसफर हो गया वो तो हो ही जाता है ना बच्चे। नहीं, ट्रांसफर जो हो गया वो वापस नहीं हो सकता, जैसे जिस बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हुआ हो वहां से रिवर्स? हाँ, वो आईपी एड्रेस फाइंड आउट करके वो करते हैं, बट कुछ ऐसा होता है कि जो पैसा ट्रांसफर होता है ना वो इंडिया के बाहर हो जाता है। जब वो इंडिया के बाहर ट्रांसफर हो गया तो वो तो हमारे लॉ में मीन्स हमारे एक्ट या हमारे इसमें आता ही नहीं है, जो हमारे बाउंड्री के अंदर नहीं है उन पे हम कैसे एक्शन ले सकते हैं। हाँ, वो उनके साथ कुछ ट्रीटी ऐसी बनी हो के भी हमारा जब यहाँ पर कुछ भी हैकिंग होगी तो आप उन पर ये एक्शन, अगर वो हमारे साथ कोऑपरेट करेंगे तो एक्शन लिया जा सकता है, अदरवाइज नहीं। अगर बाहर से हैक हो गया तो उसको रिकवर करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इंडिया का आईपी एड्रेस है तो एक्शन ले सकते हैं, पर अगर बाहर से का आईपी एड्रेस होता है तो उस कंट्री को आपको इन्फॉर्म करना पड़ता है, कोऑपरेट करेगी ठीक है, नहीं करेगी तो आप कुछ नहीं कर सकते। वो जंप करा देते होंगे ना लोकेशन, तो हाँ लोकेशन जंप ही करवाते हैं, और लोकेशन कई बार तो पता भी नहीं चलती। आईपी एड्रेसेस चेंज करना इन लोगों के लिए कोई मुश्किल नहीं है, जितने आईपी एड्रेसेस होते हैं वो ऑटोमेटिकली बीच में, अरे बीच में डेटा लॉस्ट कर देते हैं, वो डेटा चेंज कर देते हैं बीच में, तो दिमाग तो बहुत है लोगों में, ऐसी बात नहीं है। बट फिर भी उनको ओवरकम करने के लिए हम बहुत सारे कंट्रोल्स भी इम्प्लीमेंट करते हैं, राइट? तो ये सब सब है कि जो इनक्रिप्टेड फॉर्म है ना, इनक्रिप्शन जो है हाई लेवल का एक इनक्रिप्शन होता है, जिसको डीकोड करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। जैसे बिटकॉइन है ना, बिटकॉइन की ट्रेडिंग जो होती है वहां पर बहुत हाई लेवल की इनक्रिप्शन होती है, उनको डीकोड करना वेरी वेरी डिफिकल्ट। तो इनक्रिप्शन भी काफी टाइप की होती है। बिटकॉइन वगैरह जैसे हैक हो जाए तो वो तो फिर मार्केट ही खत्म हो जाएगी। मार्केट खत्म बिल्कुल, बट वहाँ पर जो है ना वो डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोसेसिंग होती है, वो थोड़ा सा अलग सा कॉन्सेप्ट होता है। डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोसेसिंग के थ्रू वहाँ पर इतनी मशीन्स ज्वाइन होती है कि आप उसको डीकोड करने बैठोगे, मतलब इतने परमुटेशन कॉम्बिनेशन होते हैं वहाँ पर कि आपको डीकोड करते करते ही सालों लग जाएंगे, तो इसलिए वो डिफिकल्ट हो जाता है, वो काफी डिफिकल्ट हो जाता है। चलिए पहले इंक्रिप्शन देखिए। इंक्रिप्शन क्या होता है कि आपके प्लेन टेक्स्ट को कन्वर्ट कर देता है इसमें किसी इनक्रिप्टेड फॉर्म में। इनक्रिप्टेड फॉर्म कोई कोडेड फॉर्म होती है, तो मींस आपका जो मैसेज जाएगा वो प्लेन में नहीं जाएगा और वो किसी कोडेड फॉर्म में जाएगा, इसको हम इनक्रिप्शन बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं कि इनक्रिप्शन कर दिया आपने। आपको एमसीक्यू आ जाता है कि जब वीपीएन कनेक्शन होता है वहां जो टेक्स्ट ट्रांसफर होता है क्या वो इनक्रिप्टेड फॉर्म में होता है, मीन्स ऑप्शन दिया होगी बहुत सारी किस फॉर्म में होता है, तो इनक्रिप्शन होगा या कोई और आपको वहां पर चॉइसेस दी होंगी। तो ये आपने याद रखना है कि जब भी ऑलवेज जब भी इंटरनेट से मीन्स प्राइवेट से पब्लिक पर कनेक्शन बनेगा, जो कनेक्शन बनता है वो वीपीएन बनता है, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क एस्टेब्लिश होता है, इसको हम एक्स्ट्रा नेट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? एक्स्ट्रा नेट। और इसमें जो डेटा वीपीएन कनेक्शन पर जो डेटा ट्रांसफर होता है वो ऑलवेज इनक्रिप्टेड फॉर्म में होता है। तो तीन वर्ड आए, इंटरनेट क्या होता है, जो विद इन ऑर्गेनाइजेशन नेटवर्क होता है, इंटरनेट क्या होता है जिसके थ्रू कोई भी आपके नेटवर्क को एक्सेस, आपके सर्वर को एक्सेस कर सकता है, राइट? पब्लिक जब एक्सेस करती है। एक्स्ट्रा नेट क्या होता है, जो कनेक्शन आपके प्राइवेट और पब्लिक क्लाउड में बनता है,
मीन्स ये मेरा प्राइवेट है, ये पब्लिक क्लाउड है, जो ये पार्ट में जो कनेक्शन बनेगा दैट इज कॉल्ड एक्सट्रानेट। और एक्सट्रानेट जब होता है वहां पर बीपीएन कनेक्शन बिल्ट होता है और उसमें जो डेटा ट्रांसमिट होता है वो इनक्रिप्टेड फॉर्म में होता है, तो दिस इज कॉल्ड हाइब्रिड क्लाउड। तो हाइब्रिड तीन चीजें मैंने बताई, प्राइवेट है, प्राइवेट में नेटवर्क कौन सा है इंट्रा, पब्लिक है, पब्लिक में नेटवर्क कौन सा है इंटरनेट, हाइब्रिड है, तो हाइब्रिड में नेटवर्क कौन सा है एक्सट्रानेट। बस ये तीन चीजें। एक्सट्रानेट एक बार दोबारा बता दो किसका बेटा, एक्सट्रानेट, एक्सट्रानेट, एक्सट्रानेट मतलब होता है जब कनेक्शन बिल्ड होता है, जहां आप कह लो कि नेटवर्क, ऐसे नहीं लिखो, आप लिखो नेटवर्क बिटवीन प्राइवेट एंड पब्लिक क्लाउड। आप प्राइवेट की जगह पर कम्युनिटी भी कर सकते हो, क्योंकि कम्युनिटी क्या हो गया, तीन बैंक्स ने आपस में मिलके क्या बनाया, क्लाउड बनाया। अब ऑब्वियसली इस क्लाउड का कनेक्शन तो एटीएम से नहीं देंगे, अब इसमें कुछ डेटा को कहां पर ट्रांसफर करेंगे, पब्लिक पर, और पब्लिक से कनेक्शन कहां देंगे, एटीएम पर। अब जो ये बीच में कनेक्शन बनेगा पब्लिक और प्राइवेट क्लाउड का, पब्लिक और प्राइवेट क्लाउड का जो कनेक्शन बीच में बनेगा, इसको क्या बोलेंगे, एक्सट्रानेट। एक्सट्रानेट में याद रखना नेटवर्क बिटवीन प्राइवेट और कम्युनिटी, कोई भी हो सकता है, एंड पब्लिक, इनके बीच में जो नेटवर्क एस्टैब्लिश होता है दैट इज कॉल्ड एक्सट्रानेट, इसको हाइब्रिड भी कहते हैं। तो एक बार में आपके जो भी आपका स्टडी मैट है उसमें से आपको रीड करवा देती हूँ कि आपके नेटवर्क कौन कौन से हैं, क्लाउड कंप्यूटिंग किस किस तरह का होता है, इसको बोलते हैं हम क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट, मींस क्लाउड वाले कैसे कैसे एनवायरनमेंट में वर्क करते हैं। आ जाइए अपने स्टडी मैट पर, मैं आपको स्टडी मैट से भी रीड करवाती हूँ सारा कुछ। द क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट कैन कंसिस्ट ऑफ मल्टीपल टाइप्स ऑफ क्लाउड, बहुत तरह के हो सकते हैं, प्राइवेट भी हो सकता है, पब्लिक भी हो सकता है, हाइब्रिड भी हो सकता है, कम्युनिटी भी हो सकता है। हाँ कार्तिक, आप कम्युनिटी बोल रहे थे ना बेटा, क्या डाउट था आप पूछो, कम्युनिटी और पब्लिक में डिफरेंस बता दो। देखो पब्लिक क्लाउड जो होता है वो किसी को भी एक्सेसिबल है, आप भी उस पर अपना डेटा रख सकते हो, ठीक है, आप गूगल ड्राइव के थ्रू आप कोई भी जो है उनसे स्पेस या सर्वर जो है एक्सेस करवा सकते हो। पर कम्युनिटी क्लाउड जो होता है ना जी पब्लिकली अवेलेबल है, जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट। पर कम्युनिटी क्लाउड ऐसा होता है कि तीन कंपनी है गुड़गांव में, कोई तीन बड़ी बड़ी कंपनी है, वो कहती है कि हम अपनी अपनी बसेस बाय करेंगी, मीन्स अपना प्राइवेट बस रखेंगे, तो हमें बहुत कॉस्ट बेयर करनी पड़ेगी। वो तीनों ऑर्गेनाइजेशन मिलके एक तीन बसेस बाय कर लेती है, मतलब उसमें क्या होगा कि उन बसेस में उन तीनों ऑर्गेनाइजेशन के इम्प्लॉयज आ सकते हैं, पब्लिक नहीं आ सकती, सिर्फ उन ऑर्गेनाइजेशन, उन तीन ऑर्गेनाइजेशन के इम्प्लॉयज भी उन बसेस में बैठ सकते हैं। मीन्स जब हम किसी के साथ हैंड ज्वाइन करके कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं उसको बोलते हैं कम्युनिटी क्लाउड, मीन्स वो पब्लिक के लिए नहीं है अवेलेबल, लेकिन वो उन ऑर्गेनाइजेशन के लिए अवेलेबल होती है, ठीक है। तो कम्युनिटी क्लाउड क्या होता है कि सेम लाइन ऑफ बिजनेस के लोग जब हैंड ज्वाइन करके एक क्लाउड एस्टैब्लिश करते हैं उसको बोलते हैं, जैसे मैंने आपको तीन बैंक्स की बात करी, अब उन जैसे एक्सिस हो गया, एचडीएफसी हो गया और आईसीआईसीआई हो गया, इन्होंने अगर एक क्लाउड बनाया होगा ना तो इस क्लाउड को कम्युनिटी क्लाउड कहूंगे, क्योंकि इस पे एक्सिस, एचडीएफसी और आईसीआईसी का ही जो है डेटा आ सकता है, आप लोग उसको एक्सेस नहीं कर सकते या आप लोग उस पर अपना डेटा नहीं रख सकते, ठीक है कार्तिक। यस मैम। चल नेक्स्ट रीड कर रही हूँ, अपने अपने स्टडी मैट में आ जाओ। द क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट कैन कंसिस्ट ऑफ ए मल्टीपल टाइप्स ऑफ क्लाउड, बहुत तरह के हो सकते हैं, बेस्ड ऑन देयर डिप्लॉयमेंट एंड यूजेस, कौन उसको यूज कर रहा है, किसने उसको बनाया है। सच टिपिकल क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट, नंबर बताना, दो मिनट बेटा, 4.71 आगे, ठीक है चल। सच टिपिकल क्लाउड कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट केटरिंग टू स्पेशल रिक्वायरमेंट, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट होगी उसको केटर करता है, आर ब्रीफली डिस्क्राइब्ड एज फॉलो। कौन कौन से क्लाउड हो सकते हैं, पहला क्लाउड मैंने आपको कौन सा बताया था, प्राइवेट क्लाउड।
The cloud computing environment resides within the boundary of organization. जो organization के बीच में ही होगा, मतलब वो ही लोग उसको cloud को use कर सकते हैं. It used exclusively. दो मिनट बेटा. ओहो बंद ही हो गया मेरा. दो मिनट मैं दोबारा से share करती हूँ. नजर आ रही है ना आपको फाइल? हाँ, boundaries of organization is used exclusively for the organization benefit के लिए use होता है. इनको हम और क्या कह सकते हैं? Internal cloud और corporate cloud. Underline कर लो, MCQ level पर है. गोल चक्कर लगा लो नहीं तो. Means private को internal या corporate clouds भी कहते हैं. Private clouds can either be private to the organization or managed by a single organization on premise private cloud. Means single organization जो है वो उसको manage करवाती है और can be managed by third party. या तो वो खुद के high expert रख ले या किसी को outsource. वो daddy को बोल दे कि हमारा cloud जो है manage करना है. पर use में वही organization करेगी. They are built primarily by IT departments. IT departments उसको बनाते हैं, within enterprise बनाया जाता है, who seeks to optimize utilization of infrastructure resources within the enterprise by provisioning the infra. ये लाइन ना आपको समझ नहीं अभी आएगी. मैं ग्रेड कंप्यूटिंग कराऊंगी ना, तब आऊंगी इस पर. आपको कुछ तो समझ आया होगा, मैं आपको बताती हूँ. They are built primarily IT department बनाता है within enterprise में, who seeks to optimize utilization of infrastructure sources. उनके जितने भी resources होंगे उनका optimum use के लिए within enterprise में, by provisioning the infrastructure with application of using the concept. Virtualization तो पता है ना, means grade नहीं पता ना. वर्चुअलाइजेशन का कॉन्सेप्ट लगा के, मींस अगर उस ऑर्गेनाइजेशन के सर्वर किसी एक सिस्टम में आ सकते हैं तो वहां वर्चुअलाइजेशन करके दो सर्वर्स को पूल भी करता है. ये आईटी डिपार्टमेंट का काम है. मींस प्रॉपर यूटिलाइजेशन होगी. स्टोरेज वर्चुअलाइजेशन वो करता है, वो नेटवर्क वर्चुअलाइजेशन करता है, वो प्लेटफॉर्म वर्चुअलाइजेशन करता है. तो ये आईटी डिपार्टमेंट का काम होता है. तो ये आपको बताया हुआ है प्राइवेट क्लाउड के रिगार्डिंग. तो ये आपको बताया कि एक ही ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंदर जो क्लाउड बनता है वो उसने अलग अलग क्लाउड्स बता रखे हैं आपको. अभी मैं प्राइवेट क्लाउड करा रही हूँ. अच्छा, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? मींस उसकी विशेषता क्या होगी, फीचर्स क्या होंगे? कैरेक्टरिस्टिक्स ध्यान से पढ़ने. किसी में जो फीचर्स होते हैं वो ही उसका एडवांटेज बनता है और वो ही उसका डिसएडवांटेज बनता है. अगर मैं बहुत ज्यादा बोलती हूँ तो ये मेरा फीचर है, ये कभी कभी मेरे लिए फायदेमंद होगा और कभी कभी मेरे लिए नुकसानदेह भी होगा, राइट? तो कैरेक्टरिस्टिक्स आप ध्यान से पढ़ो, इसी से में से उठा के आप एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस के लिखोगे. पहली बात, क्या सिक्योर है? बहुत ज्यादा सिक्योर है. क्यों? क्योंकि इस पर जो है ऑर्गेनाइजेशन खुद मैनेज करवा रही है और इसमें जो डेटा है वो उसका खुद का है, पब्लिक को अवेलेबल नहीं है. तो इसमें डेटा लीक होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, इसलिए ये सिक्योर है. सेंट्रल कंट्रोल, अब क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन खुद मैनेज करती है तो ऑर्गेनाइजेशन के खुद के पास जो है वो सेंट्रली कंट्रोल करती है. वो सोचती है कि मुझे कितने सर्वर रखने हैं, किस टाइप के रखने हैं, किस टेक्नोलॉजी के रखने हैं. इस कंप्लीट सर्वर्स पर कंट्रोल उस ऑर्गेनाइजेशन का होता है. अगर मैं गो डैडी पर अपना डेटा रखती हूँ तो मुझे नहीं पता कि पीछे कौन सी टेक्नोलॉजी का वो यूज कर रहे हैं. नेक्स्ट, वीक सर्विस लेवल एग्रीमेंट. अच्छा, सर्विस लेवल एग्रीमेंट को अभी मैं साइड पे रखती हूँ. पहले मैं बताऊंगी कि व्हाट इज द सर्विस लेवल एग्रीमेंट, फिर आप इस पॉइंट को ध्यान से समझ पाओगे. क्योंकि मैं पहले सर्विस लेवल एग्रीमेंट आपको पब्लिक क्लाउड के साथ कराऊंगी. इस पॉइंट को अभी छोड़ दो, अभी पब्लिक करके फिर इस पर आते हैं. क्या फायदे हुए मुझे बताओ प्राइवेट क्लाउड के? फायदे क्या हुए? सर्वर का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो गया, क्योंकि वर्चुअलाइजेशन वगैरह का हम कॉन्सेप्ट लगा के उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन करते हैं. और इसमें सिक्योरिटी क्या होती है, प्राइवेसी क्या होती है? बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि हर कोई इसको एक्सेस नहीं कर सकता. और क्योंकि ये एक स्मॉल होता है तो इसको ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मेंटेन करना भी काफी इजी हो जाता है.
अगर आप लिमिटेशन की बात करो तो ये जो सर्विस लेवल एग्रीमेंट ये इसका लिमिटेशन बनेगा, ये अभी मैं करवाऊंगी राइट। तो SLA इसका एक लिमिटेशन है। हाँ, इसको मैनेज करने के लिए आपको हाईली टेक्निकल टीम चाहिए। तो ए, आपका प्राइवेट क्लाउड एस्टेब्लिश करना कॉस्टली भी बहुत होता है। तो दो लिमिटेशन इसके है, इसके सामने कीवर्ड लिखो कॉस्टली और वीक SLA। वीक SLA अभी मैं आपको करवा दूंगी, ये दो इसके लिमिटेशंस होंगे। ये हमारा था प्राइवेट क्लाउड। तो आपको कोई क्वेश्चन आता है कि एक्सप्लेन द एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज ऑफ ए प्राइवेट क्लाउड, ऐसे आएगा। तो ऑब्वियसली दो लाइंस पहले प्राइवेट क्लाउड के बारे में लिखना, एक आप पिक्चर बनाना प्राइवेट क्लाउड की, उसके बाद उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज लिखना। नेक्स्ट आ गया पब्लिक क्लाउड। पब्लिक क्लाउड क्या होता है? पब्लिक क्लाउड जो सबके लिए अवेलेबल है, पब्लिक क्लाउड इज ए क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर दैट इज प्रोविजन टू ओपन यूज फॉर जनरल पब्लिक, कोई भी, जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट हुआ। इट मे बी ओन्ड मैनेज्ड और ऑपरेटेड बाय बिजनेस एकेडमिक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन और सम कॉम्बिनेशन, मतलब बहुत सारे लोग जो है मिलके इसको बनाते हैं कि चलो जी हम एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं, बहुत बड़े बड़े सर्वर्स रखेंगे और लोगों को रेंट पर देंगे। तो बहुत लोग जो है ये इस बिजनेस में है। टिपिकली पब्लिक क्लाउड्स आर एडमिनिस्ट्रेटेड बाय थर्ड पार्टीज और वेंडर्स ओवर द इंटरनेट। इंटरनेट पर बहुत सारे वेंडर्स या थर्ड पार्टीज होती है जो उसको देख रेख करती हैं। द सर्विसेज आर ऑफर्ड ऑन पे पर यूज बेसिस, गोल चक्कर लगा लो। इस पर जो सर्विसेज होती है पे पर यूज, जितना यूज करोगे उतना उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। These are also called provider clouds. इनको और क्या कहते हैं, जो सर्कल कर रही हो आप भी सर्कल करेंगे, इनको provider clouds भी कहते हैं। Public cloud consists of users from all over the world. कहीं से भी यूजर इसको एक्सेस कर, क्लाउड वही होता है जो कहीं से भी एक्सेस हो सके। Therein the user can simply purchase resources on an hourly basis and work with the resources which are available in the cloud provider premises. Means resources उस premises के अंदर होंगे, अब आप basis पर उसके resources को जो है access कर सकते हो। मान लो मुझे Linux operating system पर काम करना है, मैं नहीं चाहती मैं अपने system में उसको install करूँ, मैं GoDaddy पर जाती हूँ, वहां पर platform resources का एक link बना हुआ होगा, वहां पर पूछेगा कि आपको कैसी service चाहिए। ऑपरेटिंग सिस्टम में जाऊंगी मैं, उनसे लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम जो है उसको एक्सेस करूंगी 1 hour 2 hour के लिए, अपना काम करूंगी, फिर वो अपने यूजर आईडी से लॉग आउट कर जाऊंगी, उतना पैसा जो भी बन जाएगा वो मेरे अकाउंट से डिडक्ट कर लेगा। तो आप जो भी है आर्ली बेसिस लो या आप ईयरली लो, वो उनके अपने अपने पैकेज होते हैं। एग्जांपल्स ऑफ ए क्लाउड, जैसे गूगल हो गया, अमेजोन है, इनके बहुत सारे सभी के क्लाउड्स बने हुए हैं, वो एग्जाम्पल है, आप गोडैडी भी लिख सकते हो। अब आपको इसके कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स बताने, बताओ हाईली स्केलेबल है कि नहीं। मीन्स आप अपने सर्विसेज जो है रिक्वेस्ट, आप रिक्वेस्ट करते हो वैसी सर्विसेज आपको प्रोवाइड कर देते हैं। आप कहते हो 2GB चाहिए, 2GB दे दिया, 3GB चाहिए, 3GB दे दिया, हाईली स्केलेबल। आप बस रिक्वेस्ट करो, आपकी रिक्वेस्ट ग्रांट कर देते हैं। अफोर्डेबल भी है, अरे मुझे इतना बड़ा सर्वर्स लेने की जरूरत ही नहीं, मैं क्यों इतना इन्वेस्टमेंट करूं, मैं सिर्फ जब मेरा ट्रैफिक ज्यादा होता है मेरे सर्वर पर उस टाइम ज्यादा सर्वर हायर कर लेती हूँ, अदरवाइज आप एक ही सर्वर उनसे हायर कर लेते हो। तो काफी अफोर्डेबल होता है क्योंकि हमें कुछ मेंटेन वगैरह नहीं करना पड़ता। बट क्या लेस सिक्योर है कि नहीं? कोई भी तो एक्सेस कर रहा है, वही मेरा डेटा पड़ा है, वही दूसरी थर्ड पार्टी का पड़ा है, तो हैक होने के चांसेस ज्यादा है। हाईली अवेलेबल, हाईली अवेलेबल, आप दुनिया के किसी भी कोने से जो है आप इसको एक्सेस कर सकते हो या इनकी सर्विसेस ले सकते हो। कभी भी कहीं भी चले जाओ आप इनकी सर्विसेस अवेल कर सकते हो। अब आगे स्ट्रिंजेंट SLA, अब समझो SLA क्या होता है। देखो स्ट्रिंजेंट मतलब बहुत स्ट्रिक्ट। स्ट्रिंजेंट SLA का मतलब होता है सर्विस लेवल एग्रीमेंट। इस पर मैं इतना एम्फसिस इसलिए दे रही हूँ क्योंकि समटाइम्स वो सिर्फ पूछ लेता है एक्सप्लेन SLA क्या होता है। SLA मीन्स मैं कभी भी किसी से भी सर्विसेज जब लेती हूँ, मीन्स मैंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन की कुछ सर्विसेज को आउटसोर्स करवाया। जब आप कुछ सर्विसेज को आउटसोर्स करवाते हैं, मान लीजिए जो गूगल है, गूगल ने अपना पेरोल सिस्टम जो है वो किसी इन्फोस उसको दे दिया, अपना क्या है नोएडा में कंपनी है यार,
अब मैं भूल गई उसका नाम, कोई कंपनी है, उसको अपना पेरोल सिस्टम जो है वो क्या करने दिया, मैनेज करने के लिए दे दिया। अब मुझे ये बताओ, गूगल जब इस कंपनी को अपना पेरोल सिस्टम मैनेज करने के लिए दे रहा है, तो इनके साथ कोई एग्रीमेंट भी तो करेगा, क्या एग्रीमेंट करेगा कि देखो जो भी इम्प्लॉयज का डेटा हम आपको प्रोवाइड करेंगे वो कॉन्फिडेंशियल रहना चाहिए, ठीक है? आपका जो पेमेंट है हम इस डेट को करेंगे, ये लिखा होगा। सेकंड, आपकी अगर मिस्टेक से कोई भी सैलरी रॉन्ग क्रेडिट होती है तो उसका लॉस आप बियर करेंगे। अगर हमारा डेटा कल को लीक होता है और इम्प्लॉय हम पर केस करता है तो उसका लॉस भी आप बियर करेंगे। हमारे जो क्रेडिट करने की डेट ये है, अगर उससे एक दिन लेट होता है तो उसके लिए आपको ऐसे पेनलाइज किया जाएगा। फिर वो भी अपने कुछ टर्म्स कंडीशन, मींस अल्टीमेटली एसएलए, व्हाट इज द एसएलए? टर्म्स एंड कंडीशंस है जो दो पार्टीज के बीच में क्या होती हैं, दो पार्टीज के बीच में की जाती है कि आप इन टर्म्स और कंडीशंस पर हम दोनों जो हैं एग्रीड हैं, वो दोनों पार्टीज अपने साइन करती है उस एग्रीमेंट पर, दिस इज कॉल्ड एसएलए। अब मुझे बताओ पब्लिक क्लाउड में स्ट्रिंजेंट एसएलए क्यों होगा? अरे फ्लिपकार्ट ने, मेरी बात सुनो, फ्लिपकार्ट ने गो डैडी को अपनी अमानत, अपना इतना सारा डेटा इसको दे दिया, क्या उसके साथ एग्रीमेंट नहीं करेगा कि मेरे कस्टमर को जो है सर्वर्स का कनेक्शन जो है वो स्ट्रीमलाइन, मीन्स एक तरह से फ्लॉलेस मिलना चाहिए, कंटिन्यूसली मिलना चाहिए। ऐसा नहीं है मेरी साइट हैक नहीं होनी चाहिए, मेरे कस्टमर का डेटा हैक नहीं होना चाहिए। आपको जो पेमेंट दी जाएगी इस डेट को दी जाएगी, पेमेंट डिले होती है हम इतना इंटरेस्ट पे कर, इस टर्म एंड कंडीशन इन दोनों के बीच में जो है लिखी जाएंगी, बनाई जाएंगी, उन दोनों टर्म्स एंड कंडीशन एग्रीमेंट पर ये दोनों साइन करेंगे। स्ट्रिंजेंट इसलिए होंगे क्योंकि दो अलग अलग पार्टीज है, तो यहाँ पर बहुत ध्यान रखा जाएगा कि किसी का डेटा हैक ना हो, टाइमली हम उसको जो उसके सॉफ्टवेयर को अपग्रेड करें, उसको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी दें, अगर टर्म्स एंड कंडीशन में लिखा हुआ तो इट मींस कि जब आप किसी थर्ड पार्टी पार्टी के साथ एग्रीमेंट करते हो तो उसके साथ क्या करते हो, कुछ आप टर्म्स एंड कंडीशन लिखते हो और उन पर साइन करते हो, तो इस केस में स्ट्रिंजेंट एसएलएस होते हैं। मान लो आपने अपना घर किराए पे देना है, आपने किसी बिल्डर या किसी थर्ड पर्सन को दे दिया कि तू किराया लेगा, तू ऐसे मेंटेन करेगा, ये करेगा, इस दिन तू निकाल देगा, अब उसके साथ एग्रीमेंट करोगे कि नहीं? वहां पर पूरा लिखोगे ना, कोई लॉस होगा कि तू बियर करेगा, तो स्ट्रिंजेंट होते हैं कि नहीं? अब मेरी बात सुनो, अगर आप खुद ही देते हो, अब ऊपर आ जाओ, वीक सर्विस लेवल एग्रीमेंट, अगर अपने साथ ही कौन सा एग्रीमेंट कर लोगे? अगर वो नहीं निकला तो किस पर केस ठोक लोगे आप? नहीं कर सकते ना किसी पर केस। तो जब अपना ही क्लाउड है तो अगर आपने अपग्रेड नहीं भी किया तो आपका किसी के साथ कमिटमेंट थोड़ी है, तो यहाँ पर वीक एसएलएस होते हैं। और जब आप थर्ड पार्टी के साथ एग्रीमेंट करते हो तो वो एग्रीमेंट क्या होगा, बहुत स्ट्रिक्ट होता है, मीन्स आपको उसके अकॉर्डिंग उस टाइम पर अपग्रेडेशन, अपग्रेड टेक्नोलॉजी को करना ही पड़ता है, उस टाइम तक आपको सर्विसेज प्रोवाइड करनी ही पड़ती है। तो एक बार दोनों को पढ़ते हैं, पहले हम पब्लिक वाले को पढ़ते हैं, एज अ सर्विस प्रोवाइडर्स बिजनेस, क्योंकि क्लाउड कंप्यूटिंग की सर्विस दे रहे हैं, रेपुटेशन एंड कस्टमर स्ट्रेंथ, अगर गो डैडी वाले उनके सर्वर पर कोई डेटा पड़ा हैक हो जाता है, उनका सर्वर जो हैंग होते रहते हैं, तो क्या उनकी रेपुटेशन मार्केट में बनेगी? कोई उनका सर्वर लेगा? कोई नहीं लेगा, क्योंकि उनकी रेपुटेशन का सवाल होता है। कस्टमर की स्ट्रेंथ आर टोटली डिपेंडेंट ऑन क्लाउड सर्विस, वो जैसी सर्विसेस देंगे उस पर डिपेंड होगा। They follow the SLA strictly. वो बहुत strictly follow करते हैं कि भाई कोई data hack नहीं होना चाहिए, हमेशा जो server है वो secure रहना चाहिए, हमेशा उसकी जो speed है वो fast होनी चाहिए, and violation are avoided. अभी GoDaddy का data center मैंने दिखाया, देखो अपने server को cool रखने के लिए क्या क्या करते हैं वो, अपने server को secure रखने के लिए उन्होंने कितने controls लगा रखे हैं, तो वहां पर SLA बहुत strict होते हैं, because उनकी reputation का सवाल होता है। अब ऊपर आ जाइए, वीक एसएलए देखो, कहता है एसएलए प्ले ए वेरी इंपॉर्टेंट रोल रोल इन एनी क्लाउड सर्विस डिप्लॉयमेंट मॉडल एज दे आर डिफाइंड एज एग्रीमेंट। ये एग्रीमेंट होता है किसके बीच में, यूजर और सर्विस प्रोवाइडर के बीच में। इन प्राइवेट क्लाउड
इधर फॉर्मल एसएलए डोंट एग्जिस्ट. कई बार जब प्राइवेट होता है उसमें तो एग्रीमेंट बनता ही नहीं है. अपने साथ आप क्या एग्रीमेंट करोगे. और आर वीक, अगर मैंने किसी थर्ड पार्टी को दिया है तो वीक होता है, कोई इतना नहीं, क्योंकि उनका अपना ही क्लाउड होता है, या तो होते ही नहीं है या वीक होते हैं. एज इट इज बिटवीन द ऑर्गेनाइजेशन एंड यूजर ऑफ द सेम ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि सेम ऑर्गेनाइजेशन, यूजर भी वही है और क्रिएट करने वाला भी वही है, सेम ऑर्गेनाइजेशन में है तो एसएलए वीक होते हैं. Thus, highly availability and good service may or may not be available. Good service आपको मिल भी सकती है और नहीं भी मिल सकती. Getting SLA अगर point आएगा, आप पहले SLA बताएंगे कि it is the agreement between user and service provider, ठीक है? और in other words, we can say it is the terms and conditions which is specified between the two parties. But in private cloud, it is very weak. क्यों है? Reason देना है. Public cloud, it is very stringent. रीजन देना है क्यों होता है. गेटिंग माई पॉइंट. चलिए अब देखते हैं कि हमारे पब्लिक क्लाउड के क्या फायदे होंगे. हाईली स्केलेबल, फ्लेक्सिबल, स्ट्रिक्ट एसएलएस, जो आपने इसके कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े वही इसके फायदे और वही इसके नुकसान होंगे. तो एक बार एडवांटेज और डिसएडवांटेज आप खुद रीड करो. मैं आफ्टर 5 मिनट्स आपसे सुनूं, क्योंकि इसमें कुछ और बताने वाला नहीं है. मैं करैक्टरिस्टिक्स एक्सप्लेन कर चुकी हूं. आप रीड करिए, आपसे पूछूंगी मैं एडवांटेज डिसएडवांटेज दोनों पढ़िए. एक हाईली स्केलेबल की एग्जांपल क्या है, जैसे मान लो कि अपना आपका अपना ही क्लाउड है, राइट? आपके अपने क्लाउड पर ना सर्वर बार बार हैंग हो रहा है क्योंकि आपका कस्टमर बेस बहुत बढ़ गया. अब आपको एक और सर्वर लगाना है. मेरी बात सुनो, अगर एक और सर्वर की जरूरत है, पहले तो आप जाओगे उसको बाय करोगे, फिर यहाँ पर फिट करवाओगे, फिर इन दोनों का कनेक्शन बनाओगे. इट विल टेक टाइम. अगर यही काम मैंने पब्लिक क्लाउड, मेरा सर्वर कहाँ पड़ा हुआ है, पब्लिक क्लाउड पर है, उनको बोलती हूँ कि देखो बिग बिलियन डे पर जो है बहुत कस्टमर आएगा, एक सर्वर नहीं काम कर पाएगा. वो कहते कोई बात नहीं, हमारे पास तो बहुत सर्वर है. वो यहाँ पर रूट कर देता है रिक्वेस्ट. मतलब आप कह लो कि आपने रिक्वेस्ट किया, रिक्वेस्ट जो है ग्रांट होगी 1 मिनट में. हाईली स्केलेबल, इजिली आपके रिसोर्सेज को बढ़ा दिया जाता है. दिस इज कॉल्ड हाईली स्केलेबल.